भीम आर्मी के आह्वान पे पूरे भारत में विपक्ष दलों के द्वारा भारत बंद बुलाया गया था। वहीं आरा की तस्वीर, आरा में लोकमान्य तिलक को रोक दिया गया है। तस्वीरों के माध्यम से देखिए किस तरीके से आरा भोजपुर बिहार के स्टेशन पे, आरा जंक्शन पे लोकमान्य तिलक रोकते हुए भाकपा माले आयसा के नेता, कार्यकर्ता और सुदामा प्रसाद जो की तरारी विधायक है वो भी इस बंद समर्थन में साथ देते हुए। तस्वीरों में देखिए किस तरीके से लोग डटे हुए हैं और आरा में लोकमान्य तिलक रुकी हुई है। आपका अपना आशा एक भारत को सब्सक्राइब करिए भैया, और साथ ही साथ बेल बटन दबाना ना भूलें, क्योंकि बेल बटन दबाइएगा तभी तो खबर फटाफट पाइएगा। नमस्कार, आप देख रहे हैं आशा एक भारत। आशा एक भारत की तस्वीर आपको दिखा रही है आरा भोजपुर बिहार से। आरा भोजपुर बिहार के आरा रेलवे स्टेशन पे लोकमान्य तिलक एक्सप्रेस को रोका गया है। देखिए अभी ये ट्रेन खुली है काफ़ी देर के बाद, और यहाँ पे जो नारेबाजी हो रही है तस्वीरों के माध्यम से हम आपको दिखाएंगे कि लोग जो है यहाँ पे आए हुए हैं, भीम आर्मी के लोग जो है वो यहाँ पे आए हुए हैं। यहाँ पे भाकपा माले भी साथ दे रही है। तो यहाँ पे हम बात करते हैं कुछ लोगों से। क्या कहिएगा, आज आप लोगों ने बंद बुलाया है, इसके आज ये पूरे हिंदुस्तान भारत बंद है। इस सवाल पर बंद है कि जब देश के छात्र नौजवान, देश की जनता मांगे शिक्षा रोजगार, तो नागरिकता छीने भाजपा सरकार। देश में नागरिकता के सवाल पर, देश के संविधान के सवाल पर, लोकतंत्र के सवाल पर, संविधान बचाने के लिए, आरक्षण को बचाने के लिए आज पूरे देश भर में भारत बंद है। आज बंद में हम चल रहे हैं। हम सरकार से मांग करते हैं, अगर देश की सरकार संविधान के हिसाब से चलना चाहिए, न कि दूसरे ढंग से चलना चाहिए। देश के नौजवान ये बात कर रहे हैं कि देश संविधान के हिसाब से चलेगा, मनुस्मृति के हिसाब से देश नहीं चलेगा। देश के नौजवानों को आपस में बांटिए नहीं, देश के नौजवानों को नफरत नहीं बांटिए। देश जो है संविधान के हिसाब से चलेगा और सबको शिक्षा और रोजगार चाहिए, सबका जीने का अधिकार चाहिए, समान अवसर के लिए। आरक्षण में जो कटौती हो रही है उसको, कटौती को हम मंजूर नहीं करेंगे। संविधान को बचाना है, मुल्क को बचाना है, देश को बचाना है, नागरिकता को बचाना है, और देश में CAA, NRC, NPR नहीं चलेगा। इन सवालों को लेकर के हमारा बंद। तो देखिए तस्वीरों में देख रहे हैं किस तरीके से इन्होंने कहा है कि रोजगार नहीं दे रही है मोदी सरकार, लेकिन CAA, NRC और NPR से लोगों को बरगला रही है। इसी के लिए हम आरा रेलवे स्टेशन पे आज लोकमान्य तिलक को रोके हुए थे। काफी देर से लोकमान्य तिलक रुकी हुई थी यहाँ पे। तस्वीरों के माध्यम से हम आपको दिखा रहे थे कि आरा में किस तरीके का हाल है, आरा में बंदी किस तरीके से हो रही है। आगे के लिए अपडेट के लिए बने रहिए आशा एक भारत के साथ। मैं रैना सिंह, कैमरामैन टूना कुमार के साथ। आरा में जिस तरीके से हम आपको बंद का असर दिखा रहे हैं, अभी लोकमान्य तिलक रोका गया था आरा रेलवे परिसर में, आरा रेलवे स्टेशन पे। वहीं दूसरी तरफ बात करें तो भाकपा माले का नेतृत्व कर रहे हैं सुदामा प्रसाद जो कि तरारी विधायक है। इनसे भी हम जानते हैं कि बंद आखिर क्यों बुलाए हैं और ट्रेन कहां तक जायज है रोकना। ट्रेन आप लोग रोक रहे हैं, यात्रियों को भी दिक्कतें आ रही है। दिनों में यात्रियों के लिए ही, माने कोई यात्री कौन है जो ट्रेन पर चढ़ रहे हैं? वो किसान हैं, मजदूर हैं, व्यापारी हैं। आज सारे लोग तबाह हैं। और माने कहिए कि सबसे देश के संवैधानिक लोकतांत्रिक ढांचे पर, संविधान पर एक तरह से कहिए कि भाजपा और संघ परिवार ने संगठित हमला किया है नागरिकता संशोधन कानून के जरिए, और सुप्रीम कोर्ट के कंधे पर माने बंदूक रख करके इन लोगों ने नौकरियों में दलितों के लिए, आदिवासियों के लिए जो आरक्षण का प्रावधान था प्रोन्नति का, उसको ख़त्म किया है। तो उसके खिलाफ में पूरा भारत बंद है, और विरोध का हर स्वरूप जो है वो जायज़ है। शांतिपूर्ण ढंग से हम लोग शांतिपूर्ण ढंग से ट्रेन रोके, और इसके बाद जो है शहर में शांतिपूर्ण ढंग से लोग प्रोटेस्ट निकाले हैं, नौजवान लोग। तो आज हम लोग देख रहे हैं कि पूरे देश में आग लगी हुई है, किसानों की खेती घाटे में जा रहे हैं। इस पर संसद में कोई चर्चा नहीं हो रही है। रोजगार नहीं है देश में, इस पर संसद में चर्चा नहीं हो रही है। छोटे मझोले व्यवसायियों की हालत माने खराब है, बैठ करके लोग दुकान पर माछी मार रहे हैं, उस पर कोई चर्चा नहीं हो रही है। ये खाली हिंदुस्तान, पाकिस्तान, हिंदू मुसलमान और गाय गैरू यही कर रहे हैं। तो इनको जनता ने सबक देना शुरू कर दिया, महाराष्ट्र से, झारखंड में, दिल्ली में, हर जगह। और आने वाले दिनों में ये ख्वाब नहीं पाले कि 5 साल के लिए हम सत्ता में आ गए हैं। जनता कान पकड़ करके इन सांप्रदायिक विभाजनकारी राजनीतिक ताकतों को सत्ता से बाहर करेगी। किसान मर रहे हैं, किसान की कोई चिंता नहीं। धान मारा मैंने के फेंका फेंकी हुआ है, 1000 रुपये क्विंटल धान बिक रहा है, कोई खरीदार नहीं है।
1 क्विंटल धान बेचने में किसानों को 1115 रुपए का घाटा हो रहा है और अंबानी को एक साल में 1,27,000 करोड़ का फायदा। मोदी जी किसके पक्ष में काम कर रहे हैं? मोदी जी माने अडानी अंबानी के पक्ष में काम कर रहे हैं और लोग रोजी रोटी की बात नहीं करे, खेती की बात नहीं करे, रोजगार की बात नहीं करे। इसलिए जो है देश में हिंदू मुसलमान का एक एजेंडा पेश करके रखो, खोज करके रखो, तो आज पूरा देश लड़ रहा है, पूरा देश शाहीन बाग बना हुआ है। और आज भीम आर्मी और तमाम लोकतांत्रिक ताकतों की ओर से बंद का आह्वान था, भारत बंद का। इसमें भाकपा माले का जो छात्र संगठन है आइसा, वो सक्रियता के साथ उतरा था। हम लोग भी ट्रेन जाम में शामिल थे और कल से बिहार विधानसभा का बजट सेशन शुरू हो रहा है। हम लोग विधानसभा के अंदर जो भाकपा माले के 3 विधायक हैं, अन्य विपक्षी पार्टियों के विधायकों को लेकर के जोरदार तरीके से इस सवाल पर लड़ेंगे और 25 को एनआरसी वापस लेने के लिए, एनपीआर और सीए वापस लेने के लिए बिहार विधानसभा से नीतीश कुमार जी प्रस्ताव पारित करके भेजे, जैसे केरल विधानसभा ने किया, पंजाब विधानसभा ने किया, राजस्थान और पश्चिम बंगाल की विधानसभाओं ने किया। इनको भी करना चाहिए। और जल जीवन हरियाली की आड़ में जो गरीबों को नोटिस थमाया जा रहा है जमीन खाली करने के लिए, नीतीश जी ने तो 5 डिसमिल जमीन नहीं दिया भूमिहीनों को, लेकिन वो नोटिस थमा रहे हैं कि खाली करो, जिनके पास जमीन नहीं है, एक चिमकी तान के एक मिट्टी का घर बना कर रहे हैं आप आहर पोखर के किनारे, उनको नोटिस। लेकिन जिन लोगों ने हजारों एकड़ जमीन दखल कर लिया, जिन भूमि माफियाओं ने, उन पर कोई नोटिस नहीं। तो इसके खिलाफ में भी नीतीश जी प्रस्ताव पारित करें विधानसभा से कि बिना बसाए हुए गरीबों को उजाड़ा नहीं जाएगा। इन 2 सवालों पर विधानसभा मार्च है। आपको 25 फरवरी को विधानसभा के अंदर हम लोग लड़ेंगे और विधानसभा के बाहर सड़कों पर जनता लड़ेगी। चलिए देखिए, इन्होंने सुदामा प्रसाद थे, ये तरारी विधायक, जो कि आज रेल को रोका गया था। लोकमान्य तिलक जो थी वो आरा रेलवे जंक्शन पे रुकी हुई थी, काफी देर तक रुकी हुई थी और ये इसका नेतृत्व कर रहे थे। इनके साथ आयशा की टीम थी, आयशा जो कि भाकपा माले का छात्र विंग है, वो भी साथ में थी, भीम आर्मी भी साथ में थी। और इनका साफ कहना है कि हम इसलिए ट्रेन रोक रहे हैं कि वो भी गरीब मजदूर हैं, उन्हें भी दिक्कतें आएगी सीए, एनआरसी और एनपीआर आने के बाद, तो उनकी भलाई के लिए, उनके फ्यूचर के लिए हम उन्हें अभी रोक रहे हैं। अब इनकी बातों में अगर आपको दम लगे और ये जो इन्होंने राय दी है और 25 फरवरी की जो इन्होंने बात की है घेराव की और जो मांगे इन्होंने रखी है, ये इनकी मांगों में अगर आपको दम लगे तो इस वीडियो को ढेर सारा शेयर कीजिएगा। आशा एक भारत के लिए मैं रैना सिंह, सहयोगी टूना कुमार के साथ ये खबर और ये राय आपको पसंद आए, इस खबर को ढेर सारा शेयर कीजिए। आपका अपना आशा एक भारत को सब्सक्राइब करिए भैया और साथ ही साथ बेल बटन दबाना ना भूलें, क्योंकि बेल बटन दबाइएगा तभी तो खबर फटाफट पाइएगा।